precision in position, that is delta x to be 0.001 angstrom. We use Heisenberg uncertainty principle to calculate delta p. Delta x into delta p should be greater than equal to h by 4 pi. That means delta p should be greater than equal to h by 4 pi into delta x. That means delta p, and we are solving it to get delta p should be greater than or equal to 5.27 into 10 to the power minus 24 kg meter per second. Because then we have also been told in the same question that momentum of the particle or that particle is being given by h by 2 pi a naught, where a naught is Bohr's radius and its value has been given. So we can calculate p from that information, and that is coming out to be 1.99 into 10 to the power minus 24 kg meter per second. Now looking at these two informations, we have found that the error which is existing in our momentum which we have calculated is more than the value of momentum itself. It is in fact almost 2.5 to 3 times the momentum. Now this kind of thing is highly improbable, where your mean value or the calculated value has more error in itself than the value itself. Okay? If we are having such kind of scenario, then that is highly impractical and erroneous at all. That is erroneous as well. Okay? So, if we have any such scenario where error is greater than, okay, any scenario, where error is greater than 10%, then we refer or infer that calculation as erroneous and impractical. Is it okay? Let us solve question number 2. Question number 2 may we have two information. There is a 1 gram ball traveling along x-axis surface within 1 centimeter per second by error. What is the theoretical uncertainty in its position? Mass diya hua hai, speed diya hua. Sorry, mass diya hua hai aur error in its speed diya hua. एरर इन इट्स पोजीशन पूछा जा रहा है, तो सबसे पहले तो हम मोमेंटम मुझे मिल गया बोलिए डेल्टा पी हमारा क्या होगा सर मोमेंटम है बोलिए डेल्टा पी इज और सर मुझे मिला 5.27 इनटू 10 टू द पावर माइनस 7 1 ग्राम इनटू पॉइंट सॉरी 1 सेंटीमीटर पर सेकंड हो रहा है ठीक है So this is equal to 1 gram का मतलब हो गया आपका 10 to the power minus 3 kg ऐसा यूनिट में लेके जाएंगे हम और ये स्पीड है तो इसको भी 10 to the power minus 2 meter per second करेंगे that is 10 to the power minus 5 meter per second is my delta p if this is delta p I have to find delta x We know that delta x, delta p should be greater than equal to h by 4 pi. That implies delta p should be greater than equal to h by 4 pi into delta x. That implies delta p should be greater than equal to 6.626 into 10 to the power minus 34 divided by 4 into 3.14 into
the power minus 5. Solving this, we are going to have delta p should be greater. Power minus 5, how? क्या हुआ? सॉरी डेल्टा एक्स, राइट? सॉरी सॉरी, क्या हुआ? हाँ हाँ, डेल्टा एक्स होगा, गलत कर दिया मैंने. इधर डेल्टा एक्स पूछा जा रहा है, डेल्टा पी तो हमारे पास है. सो डेल्टा एक्स शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू (6.6 / 6 / 3 )/(7) × 10⁻²⁹ m, or (Δx) = (7 × 10⁻³⁹ m. Is this okay? ठीक है. या कोई प्रॉब्लम? हेलो, सर मुझे ना अलग वैल्यू आ रहा है, 0.52 आ रहा है. ये 0.52 आ रहा है 10⁻², राइट? अरे यार, मैंने गलत किया. 0.527 × 10⁻², हो सकता है वो नंबर डिवीजन में गलत हो गया है, मैंने गलत कर दिया. 527 रहेगा, राइट? इट इज गोइंग टू बी 527. ऑर्डर इज राइट, वो नंबर मैंने गलत ले लिया. ठीक है, यू गाइस आर राइट. अच्छा एक सेकेंड रुको, यहाँ पर ये जो वैल्यू है ना, ये वाली वैल्यू भी थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है मैंने. दिस इज गोइंग टू बी 10⁻³, और 13 और -34 एंड +13 इज -21 होगा, और फाइनल वैल्यू -22 में रहेगा. ये 22 है और यहाँ पर ये 22 हो जाएगा. ठीक है, द अदर कैलकुलेशन हाँ हाँ, सो एरर जो है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा. पहले भी ज्यादा था, अभी बहुत ज्यादा हो गया एरर. ठीक है, राइट? एरर बहुत ज्यादा हो गया ना, 10⁻². हाँ. हो गया तो ये 10⁻, तो पहले भी इम्प्रोबेबल था, अभी तो हाईली इम्प्रोबेबल हो गया. इज इट ओके? ओके सर. थर्ड क्वेश्चन हम लोगों ने अटेम्प्ट किया है क्या? क्या क्या? सॉरी, मुझे सिर्फ फर्स्ट वाला आया सर, क्योंकि इसके अंदर सर मास, इसका मतलब मैं ये वाला फॉर्मूला यूज करता हूं, मास इनटू डेल्टा वी इनटू डेल्टा एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू h/4π.
कैलकुलेट अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी सर, तो फिर वैसा हो जाएगा ना डेल्टा एक्स इक्वल्स टू एम डेल्टा बी डेल्टा बी सर वहां पर दिया क्या हुआ है अनसर्टेनिटी इन अनसर्टेनिटी इन पोजीशन is equal to uncertainty in momentum. That means delta x is equal to delta p numerical value. Is it okay? क्या बोल रहे हो सर? डेल्टा एक्स डिवाइडेड बाय एम राइट, बाय डेल्टा एक्स डिवाइडेड बाय एम. वेलोसिटी थोड़ी बोला गया, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन एंड मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन आर इक्वल. हां सर, फिर डेल्टा पी इज इक्वल टू एम इनटू डेल्टा वी राइट. हां राइट, और उससे फिर अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी निकालेंगे, दैट विल कम नेक्स्ट. अभी क्या आएगा, डेल्टा एक्स इनटू डेल्टा पी is greater than equal to h by 4. Yeah, that means delta x को delta p से replace कर सकते हैं. Delta p into delta p should be greater than equal to h by 4 pi. That implies delta p should be greater than equal to root under h by 4 pi. That means that implies delta v is equal to or should be greater than equal to root under h by 4 pi and whole divided by mass of electron. Ab delta v ko main calculate kar lunga, it will be root under h that is 10 to the power 6.6 26 into 10 to the power minus 34 divided by 4, that is 4 into pi, that is 3.14, okay. And whole thing will be divided by 9.1 into 10 to the power minus 31, that is equal to, or this will solve karenge hum to 6.66. It is going to be this 0.527 or root 0.527 करेंगे हम लोग तो 7.26 आ रहा है. It is going to be 7 और ये 34 है तो root ये करेंगे तो minus 17 हो जाएगा. This is 0.726 आ रहा है. 3 हम लोग रख सकते हैं. 10 to the power minus 17 divided by 9.1 into 10 to the power minus 31. अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो ये 10 to the power 14 हो जाएगा into 10 to the power 14. Minus 17 plus 31 will become 14. और ये वाला value जो है 9.1 करेंगे divided by 9.1. This is becoming 0.08 approximately. So delta V will be equal to delta V should be greater than or equal to 8 into 10 to the power minus 10 to the power 12 meter per second. Okay? Is this okay?
ओके सर, सर इतना ज्यादा एरर है तो फिर उसका मतलब जो ये हमसे पूछा जज करने के लिए नहीं बोला गया ना, जज करने के लिए बोला जाता तो फिर वी वुड हैव कमेंटेड, अभी तो सिर्फ फाइन करने के लिए बोला गया है, तो वी कांट डू एनीथिंग, आवर कमेंट्स आर नॉट वेलकम दिस स्टेज. लेकिन मैं थोड़ा सा क्रॉस चेक कर लूं वैल्यू. नहीं ठीक है, इट्स ऑल राइट, इट्स गुड, कोई इशू नहीं, दिस इज दिस मच ऑल ठीक है. आई होप वी अंडरस्टूड दिस. यस सर. ओके, अच्छा आज के मीटिंग में देखो ऐसा इज इट हाइड्रोकार्बन्स, इट कुड बी हाइड्रोकार्बन्स, अल्कोहल्स, इधर मतलब कार्बन एंड हाइड्रोजन प्लस अदर एलिमेंट्स के साथ भी उनका कंपाउंड हो सकता है. इसमें की बाकी किसी और का प्रेजेंस नहीं होता है, इसमें की होता है कार्बन का प्रेजेंस और कार्बन की कैपेसिटी टू बिल्ड कार्बन कार्बन चेन. That is carbon ki ability to form exhibit catenation property. ठीक है, अगर carbon के पास catenation property है मतलब chain building ability है, ठीक है, तो we categorize that compound as organic compound. And organic compound over and above 65 million से अभी हमें नो, ठीक है, और inorganic बाकी सारे elements के सारे compounds को अगर हम add कर दें जिसमें कार्बन नहीं है यानी ऑर्गेनिक फॉर्म में नहीं है, वैसे सारे कंपाउंड्स को ऐड कर दे तो दे ऐड अप टू सम थिंग लाइक अ मिलियन और समथिंग, ठीक है, एक मिलियन के आसपास होता है. तो बेसिकली ये एक सेगमेंट ऐसा था जो कि एवर ग्रोइंग एवर ग्रोइंग एवर ग्रोइंग है, इसलिए इसको एक अलग पार्ट ऑफ केमिस्ट्री बना दिया गया. और बाकी सारे एलिमेंट्स के कंपाउंड चूंकि लिमिटेड इन नंबर हैं तो दे आर डेल्ट टुगेदर एज इनऑर्गेनिक कंपाउंड. हाँ बोलो, अब बोलो. तो सिलिकॉन किसमें आता है? ऑल ऑफ देम आर इनऑर्गेनिक एक्सेप्ट कैटेनेशन करता है ना? नहीं, उसका कैटेनेशन बहुत वीक होता है, बहुत वीक कैटेनेशन होता है, ठीक है. कार्बन के अंदर ही सिर्फ सिग्निफिकेंट कैटेनेशन है और ये अपनी एक अलग दुनिया है. कार्बन के कंपाउंड जहां कैटिनेशन प्रॉपर्टी शो करता है दे आर कॉल्ड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और उनके स्टडीज को हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बोलते हैं. बाकी सारे एलिमेंट्स के कंपाउंड्स एंड उनके स्टडीज को वी कॉल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है. इज दिस क्लियर? दिस फिजिकल केमिस्ट्री दैट डील्स विथ formalizing the concepts or organizing the concepts used in chemistry, ठीक है. The organized chemistry जहाँ पर सारे concepts एक साथ organize किए गए हैं in order to make our life easier in studying organic and inorganic. ठीक है. Is this okay? Anything else? अच्छा हाँ, कार्बन के कुछ कंपाउंड जो इनऑर्गेनिक है लाइक कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना, दैट इज इनऑर्गेनिक कंपाउंड. कार्बन मोनोऑक्साइड इनऑर्गेनिक कंपाउंड, H2CO3 इनऑर्गेनिक कंपाउंड. सो इस तरह के इसके इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ये तीनों इसके इनऑर्गेनिक कंपाउंड में आते हैं. जितने भी मेटल कार्बोनेट्स हैं दे ऑल आर इनऑर्गेनिक कंपाउंड, मेटल कार्बोनेट्स, ठीक है. सर
सर कार्बन के अलावा कोई है और कंपाउंड जो कैटिनेशन नहीं, शो कैटिनेशन करता, मतलब ज्यादा? शो करते नहीं, कोई नहीं करता है इतना, कोई नहीं करता है। हल्का फुल्का कैटिनेशन सिलिकॉन करता है, थोड़ा थोड़ा सल्फर भी कर देता है, बट वो इसमें नहीं कर पाता है। फॉस्फोरस भी करता है लेकिन वो हेट्रोसाइक्लिक में नहीं करता है, हेट्रो एटम्स के साथ नहीं करता है, होमो एटम्स में खाली वो लोग कर पाते हैं। दैट इज फॉस्फोरस कैन मिक्स विद फॉस्फोरस टू फॉर्म अ चेन, नॉट विथ अदर एटम्स। वो यूनिक प्रॉपर्टी सिर्फ कार्बन के पास है, दूसरे कोई करते भी हैं तो बहुत छोटे चेन बनाते हैं, एक या दो का। इसके चेन काफी लंबे होते हैं, इट कैन फॉर्म अप टू इवन 40-50 कार्बन लॉन्ग चेन। ठीक है, ओके, लेट अस नाउ प्रोसीड थ्रू आवर मॉडर्न एटॉमिक स्ट्रक्चर और क्वांटम मैकेनिकल मॉडल ऑफ एटम। क्वांटम क्वांटम मैकेनिकल मॉडल से यही कोऑर्डिनेट्स का मॉडल है, क्वांटम मैकेनिकल मॉडल। राइट, क्वांटम मैकेनिकल मॉडल इज मोस्ट एडवांस्ड मॉडल ऑफ एटम नोन टू अस सो अभी का फार। लेटेस्ट मॉडल है। हाँ, ये अभी का लेटेस्ट मॉडल है जो कि आज से 70 साल पहले, 70 के आज तो 90 साल पहले डेवलप हुआ, 1930। ठीक है, दिस मॉडल atom is based on idea of matter wave behavior इलेक्ट्रॉन्स। सॉरी, आज का पहला ही थियोरी का पार्ट। राइट, इलेक्ट्रॉन्स इनसाइड द, ठीक है। नाउ व्हाट इज मैटर वेव? मैटर वेव मींस a mechanical wave where energy is transported or energy is transmitted due to longitudinal
लॉन्गिट्यूड में वाइब्रेशन, इट्स नॉट ओनली लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन, इट कुड बी ट्रांसवर्स वाइब्रेशन आल्सो. Longitudinal or transverse vibration, vibration बोले या फिर oscillation बोले, oscillation of matter. मैटर पार्टिकल और मैटर सिंपली, ठीक है. एग्जाम्पल इज साउंड वेव, ठीक है. पढ़िए मैटर वेव्स का कुछ यूनिक प्रॉपर्टी है. यूनिक प्रॉपर्टी क्या है? साउंड वेव आर टोटल, साउंड वेव्स आर टोटल मैकेनिकल वेव, कंप्लीट मैकेनिकल वेव, ठीक है. मैटर वेव्स आर मैकेनिकल येट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एज वेल, ठीक है. मतलब ये मैटर वेव्स जो होते हैं इनके पास मैकेनिकल प्रॉपर्टीज भी होती हैं एंड प्लस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज भी होती हैं, ठीक है. मतलब मीडियम है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी कोई बात नहीं है. मैकेनिकल क्या होगा? स्टॉप कर जाएगा. साउंड वेव क्या है? स्टॉप कर जाएगा, ठीक है. So, ये मैकेनिकल वर्ड तो हमने यूज कर लिया इसको डिनोट करने के लिए. साथ में इसके पास क्या रहेगा? इलेक्ट्रोमैकेनिकल प्रॉपर्टीज भी रहेंगी. सो इट इज गोइंग टू मैटर वेव इज समथिंग विच हैज विच कैरीज मैकेनिकल प्रॉपर्टीज अलोंग विद प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है. मैकेनिकल वेव यहां पर लिख लेते हैं प्लस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. अब ये क्यों दोनों चीजें कैरी करती हैं? और क्योंकि इनमें कुछ एक नई चीज आने वाली है. जैसे मैं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं आपको, जब ये हम लोग का स्कूल वगैरह खुला रहता है, हम लोग का स्कूल वगैरह खुला रहता है. एक सेकंड हो गया. सर अभी क्लियर विजिबल है. सॉरी क्या बोल रहे थे हर्षित? सर अभी एकदम स्मूथली जा रहा था. ओके ठीक है, मैं फिर से स्टार्ट कर देता हूँ. तो स्टैंडिंग वेव एंड ट्रैवलिंग वेव में डिफरेंस क्या है? सो ही इज एक्चुअली प्रैक्टिकली एक्सप्लेनिंग दैट. मतलब ये मैंने ढूंढा नहीं था, मुझे लगा ये शॉर्ट एंड स्वीट है और इसमें मैं आप लोगों को इजीली बता सकता हूँ कि व्हाट इज द थिंग. सो ही हैज एक्चुअली एक्सप्लेन्ड इट इन अ नाइस वे. स्टैंडिंग वेव जो है वो क्या होता है? स्टैंडिंग वेव इज वन वेयर वी हैव द पोजिशन. अगर यहाँ पर मैं कॉर्डिनेट एक्सिस ड्रॉ करता हूँ तो द पोजिशन ऑफ क्रेस्ट, ये जो डाल रखा है मैंने ना, अगर मैं फिर से इसको ऑन कर दूं, ठीक है.
बेसिकली मैंने टॉप मोस्ट पॉइंट पर मार्क नहीं किया इसलिए वो मैच नहीं कर रहा है, बट अदरवाइज यू कैन वेरी इजीली सी दैट द पोजीशन ऑफ क्रेस्ट एंड ट्रफ जो है वो चेंज नहीं कर रहा है. ट्रैवलिंग जब तक ये था तब तक क्या हो रहा था, यू विल बी वेर एबल टू सी दैट अभी इस जगह पे है और फिर थोड़ी देर बाद जैसे यहां पर क्या है, ये क्रेस्ट जो है दैट इज मूविंग फॉरवर्ड फॉरवर्ड एंड फॉरवर्ड, ठीक है, जिसकी वजह से जहां पर जैसे यहां पर पहले क्रेस्ट था, यहां पर पहले क्रेस्ट था, तो अब क्या हो गया, समथिंग एल्स, कोई और पोजीशन आ गया और मेरा क्रेस्ट जो है वो आगे बढ़ गया. ठीक है, यहां पर क्या हो रहा है, ठीक है, क्रेस्ट इज नॉट मूविंग राइट और लेफ्ट, इट इज जस्ट ऑसिलेटिंग इन अ मैनर दैट वो कभी ज्यादा रह रहा है, कभी कम हो रहा है, कभी और कम हो रहा है. द एम्पलीट्यूड इज चेंजिंग विथ टाइम बट नॉट द पोजिशन ऑफ द वेव, इज इट ओके, या मास जो है उसका पोजिशन, या अगर बेसिकली मास के सेंस में मैं इसलिए बोल रहा हूँ, मैटर जो है इन्वॉल्व वो अपना पोजीशन शिफ्ट नहीं कर रहा है, इट इज जस्ट चेंजिंग अप एंड डाउन. ठीक है, सॉरी सॉरी क्या पूछ रहे हो सर, इसका एम्पलीट्यूड वोल्टेज के इससे चेंज हो रहा है ना. देखो अब वो काउजिंग एजेंट क्या है ना उसके ऊपर डिपेंड करेगा. ऑब्वियसली हमारे इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में अगर एटम की बात कर रहे हो तो एटम के इलेक्ट्रॉनिक मॉडल में एक्सटर्नल वोल्टेज नहीं रहता है, इंटरनल पोटेंशियल एनर्जी जो होती है उसके बेसिस पर ही चेंज करेगा. ठीक है, और श्रोडिंगर इक्वेशन खुद भी जो है दैट इज नथिंग बट इट्स अ सम टोटल ऑफ काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी. ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है श्रोडिंगर इक्वेशन इन डिफरेंशियल फॉर्म, नथिंग एल्स. सर हाँ बोलो सर, जो पहले जो मूविंग आ रहे थे वेव्स, हाँ सर, उसका स्टार्टिंग पॉइंट वो क्रेस्ट के राइट हैंड साइड के क्रेस्ट से था. देखो अब वो राइट, हाँ मतलब अभी जो दिखा रहा है एग्जांपल में उसका स्टार्टिंग पॉइंट डेफिनेटली यही है, नो डाउट अबाउट इट. ऑब्वियसली इसका स्टार्टिंग पॉइंट ये है या ये किसी एक जगह को मान सकते हो, ये स्टार्टिंग पॉइंट है इस वेव का, क्योंकि वहीं से वेव क्रिएट होता हुआ दिख रहा है हम लोगों को. अब एटम के अंदर कहाँ क्रिएट होगा, इट विल बी द बाउंड्री, बाहर और बाहर दोनों साइड का रेडियस बाउंड्री जो है वहीं से क्रिएट होगा वेव, इलेक्ट्रॉन वेव. ठीक है, अभी क्लियर है. ट्रैवलिंग एंड स्टैंडिंग वेव का बेसिक विजुअलाइजेशन हम लोग को समझ में आ गया. ठीक है, लेट अस प्रोसीड देन. बेसिकली इलेक्ट्रॉन इनसाइड द एटम जो होता है दैट बिहेव्स एज अ स्टैंडिंग वेव, नॉट एज अ ट्रैवलिंग वेव. ठीक है ना, मुझे स्टैंडिंग वेव चाहिए था, सॉरी स्टैंडिंग वेव चाहिए था, स्टेशनरी वेव स्टैंडिंग वेव आर द सेम, इसलिए मैंने ये चीज आप लोगों को दिखाया. दैट्स नॉट ट्रैवलिंग इन नेचर. अब स्टैंडिंग है इसका मतलब क्या है, क्या वो फिक्स्ड है एम्पलीट्यूड उसका एट एनी पोजीशन? नो. ठीक है, एम्पलीट्यूड चेंज कर रहा है विद टाइम, पहले ज्यादा एम्पलीट्यूड है, फिर कम एम्पलीट्यूड हो रहा है, फिर बहुत कम एम्पलीट्यूड हो रहा है, क्रेस्ट ट्रफ में बदल रहा है, ट्रफ क्रेस्ट में बदल रहा है, but the positions are not changed. Is it okay? और साथ में क्या है, एक और चीज नोटिस कर लो यहाँ पे, जैसे स्टैंडिंग पे आने दो इसको. देखिए इसमें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे बतानी है आप लोगों को वो ये है, अभी दिख रहा है ना ये वेव. ठीक है, जैसे
मेरा कोऑर्डिनेट एक्सिस अगर ये है के कोऑर्डिनेट एक्सिस को मैंने कोऑर्डिनेट एक्सिस अपना बना लिया। अब मान लो मैं इस पोजीशन पर देखने की कोशिश कर रहा हूं, यहां पर एक लाइनिंग बना देता हूं और फिर उस लाइन के अलोंग ट्राई टू सी द थिंग्स और ट्राई टू विजुलाइज द थिंग जस्ट अलोंग दैट लाइन। ये क्रेसेंट ट्रफ है, आई विल नॉट मार्क दैट, आई विल मार्क सम अदर, लाइक दिस, स्लाइटली कोस्टर। ठीक है, लेट मी प्ले द वीडियो अगेन। आई एम रीप्लेइंग इट। आई वॉन्ट यू गाइस टू नोटिस समथिंग। ओके, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इस एक्स पोजीशन पर फ्रॉम जीरो एक्स पोजीशन पर व्हाट इज द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड विच इज और मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट विच द स्टैंडिंग वेव इज अचीविंग, विल दैट बी इक्वल टू द हाईएस्ट पॉइंट, विल दैट बी लेसर देन हाईएस्ट पॉइंट। द आंसर इज व्हाट, इट विल बी ऑलवेज लेसर देन द हाईएस्ट पॉइंट, राइट। हमेशा ही कम हो रहा है, जैसे देखोगे यहां तक ही पहुंच पा रहा है, राइट, इस पॉइंट तक सिर्फ पहुंच पा रहा है। एवरी टाइम यू नोटिस इट इज कमिंग ओनली अप टू दिस एक्सटेंट। नीचे में भी इसी तरह से एक मार्किंग कर सकते हैं, शायद इतने लेवल तक ही हर बार आ रहा है। ठीक है, जस्ट नोटिस इट फिर से। इज इट ओके? थोड़ा और कम है बेसिकली, ये जीरो लाइन क्या हुआ, सॉरी, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो है इस पोजीशन पर दैट इज लेस देन दिस मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, और हर प्लेस के लिए जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है विच इज पॉसिबल दैट इज वेरिंग, राइट। इस एक्सपोजिशन के लिए, इस एक्सपोजिशन के लिए मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या है, इसको मान लो हम 2a बोलते हैं, तो इस प्लेस के लिए मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट क्या है, मे बी a है या a से भी कम है। इसके और अगले वाले पॉइंट के लिए बोलेंगे तो वो क्या होगा, और कम होगा। अच्छा, यही नहीं, और मजेदार, सबसे मजेदार चीज, ठीक है, सबसे मजेदार चीज क्या है, ये जो नोड पोजिशन है ना, जैसे ये पोजिशन को मैं मार्क कर रहा हूँ, ठीक है, एंड यू गाइस जस्ट फोकस ऑन दिस लाइन, नथिंग एल्स, किसी और जगह पे फोकस नहीं करना है आपको, यू जस्ट फोकस ऑन दिस लाइन, नथिंग एल्स, अभी और कुछ देखना ही नहीं है आपको और सोचना ही नहीं, ठीक है। आई एम रीस्टार्टिंग द वीडियो एंड यू जस्ट फोकस एट दैट पॉइंट। So what is your observation? क्या है observation? तो node से wave हट नहीं रहा है। Good। Node point जो है वो fixed है और वहां पर हमेशा ही zero है उसका amplitude। ठीक है? किसी भी time पर node is be, I mean at every time node is behaving as a permanent node। मतलब वहां पर finding of my matter wave will be what? निल, जीरो रहेगा, वहां से मेरा मैटर वेव शायद गुजरता हुआ नहीं दिखेगा। बात समझ में आ रही है? चांसेस कम है मिलने का। इज इट ओके? हेलो सर, आप फर्स्ट वाला जो पॉइंट इंपॉर्टेंट था वो
नहीं, फर्स्ट वाला पॉइंट कौन सा पॉइंट इम्पोर्टेंट? वो ट्रैवलिंग वेव और स्टैंडिंग वेव का डिफरेंस। हाँ, स्टैंडिंग वेव में क्या था? देखो, ट्रैवलिंग वेव में क्या है कि ये क्रेस्ट जो है ना, एक्स के हिसाब से और टाइम के हिसाब से आगे बढ़ता जा रहा है ट्रैवलिंग वेव, राइट? लाइक दिस वन, ठीक है? अभी यहां पर है, थोड़ी देर बाद ये पोजीशन यहां पर आ जाएगा और यहां पर कोई और पोजीशन आ जाएगा यहां, ठीक है? ये जब यहां पर आया तो पिछला वाला पार्टिकल, यानी यहां पर जो पार्टिकल था, सॉरी, वेव जो है वो आगे बढ़ा, यहां वाला पार्टिकल जो है अब ऊपर की तरफ चला गया, पहले नीचे था, जब वेव पीछे था, देखो वेव जब पीछे है, जैसे इस जगह को अगर हम लोग, इस जगह के पार्टिकल को हम लोग अगर नोटिस करने की कोशिश करें तो व्हाट विल हैपन? अभी क्या है यहाँ का पार्टिकल? यहाँ वाला पार्टिकल जो है अपने टॉप डिस्प्लेसमेंट पर है। अब उसके बाद थोड़ी देर बाद क्या होगा? वो फिर से नीचे आने लगा, ठीक है? नीचे आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, आता जाएगा, एकदम बॉटम पॉइंट पर चला गया। यही वाला पार्टिकल जो ऊपर था वो धीरे धीरे नीचे आ गया, ठीक है? फिर अब वो धीरे धीरे फिर से अब वो ऊपर जाना चालू हो रहा है और एक और मैक्सिमा उसको क्रॉस कर रहा है, मतलब वो फिर से टॉप पॉइंट पर चला गया। इस प्रोसेस में क्या हुआ? मेरा वेव जो है वो आगे की तरफ बढ़ गया, ठीक है? यानी ये पार्टिकल तो यहीं पर अप एंड डाउन हो रहा है, बट वेव मेरा आगे की तरफ बढ़ गया। वेव इज मूविंग, प्रोग्रेसिंग फॉरवर्ड। स्टैंडिंग वेव में क्या है? वेव इज एक्चुअली नॉट मूविंग, इट्स नॉट मूविंग एनीवेयर। द पार्टिकल्स आर एज इट इज, वो यहीं पर अप एंड डाउन कर रहे हैं, ठीक है? अप एंड डाउन वो यहीं पर कर रहे हैं, ठीक है? वेव भी आगे नहीं बढ़ रहा है, वेव इज स्टैंडिंग। नाइदर पार्टिकल्स आर मूविंग, नाइदर वेव इज मूविंग, ठीक है? वेव भी अप डाउन ही कर रहा है। द ओनली थिंग ओवर हियर इज, वहां पर क्या था ट्रैवलिंग में, हर पार्टिकल किसी ना किसी टाइम पे एम्पलीट्यूड, द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट जो है उसको अचीव करता है, ठीक है? जैसे ये वाला पार्टिकल जो था हर बार अचीव कर रहा था, ठीक है? अभी क्या है, ये वाला पोजीशन जो है, दिस इज नेवर बिकमिंग अ मैक्सिमा, इट इज ऑलवेज अ नोड। नोड पोजीशंस आर ऑलवेज अ नोड। जो पोजीशन, जैसे इसके बाजू वाले जगह का, इसके बाजू वाले जगह का ये जो है, यहां पर मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट अचीव हो रहा है, तो ये हमेशा मैक्सिमम वाला अचीव कर रहा है। लेकिन इससे थोड़ा सा आगे जब इस वाले लाइन के अलोंग देख रहे हैं, तो यहां पर मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ये, या फिर ये वाला यहां तक ही आ पा रहा है, तो यहीं तक अचीव हो रहा है हर बार। इट इज नॉट बिकमिंग कि इट इज नॉट हैपनिंग कि वो किसी भी टाइम पे, जैसे ट्रैवलिंग में क्या है कि वो इस जगह पे भी किसी टाइम पे ए आएगा, इसके बाजू वाले जगह पर भी थोड़े टाइम बाद मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आएगा, उसके बाजू वाले जगह पर भी थोड़े टाइम बाद मैक्सिमम पोजीशन आएगा, ठीक है? बट स्टैंडिंग वेव में क्या है कि जिसका मैक्सिमम पोजीशन आ रहा है, बस उसी पार्टिकल का मैक्सिमम पोजीशन आता जाए, ठीक है? जो मैक्सिमम तक नहीं पहुंच पा रहा है, जो जिस हाइट तक पहुंच पा रहा है मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है? जैसे ये 2a है, यहां पर एक दो और मार्किंग कर देता हूं। मान लो ये 3a by 2 है, ये a है, ठीक है? ये a by 2 है, सो जो यहां का, सॉरी, यहां पर जो पार्टिकल होगा वो शायद इसी हाइट तक हर बार आता रहेगा, वो इससे ज्यादा कभी जा ही नहीं सकता, कम हो सकता है लेकिन इससे ज्यादा कभी नहीं हो सकता है। यहां वाला पार्टिकल जो है, दैट कैन नेवर अचीव 2a का हाइट। यहां का पार्टिकल जब भी अचीव करेगा मैक्सिमम, क्या अचीव करेगा? ए ही अचीव करेगा। इसके थोड़े से पहले वाला पॉइंट, इसके लिए सारी चीजें वैलिड है, ये 2a तक की सारी वैल्यूज को अचीव करेगा। एम आई मेकिंग सेंस? बात समझ में आ रही है?
ओके फाइन, लेट अस कम बैक टू आवर डिस्कशन. Electron as a matter wave. Electron as a matter wave behaves as a standing wave where some positions are permanent moves, whereas other positions display where some positions are permanent nodes and other positions display change in amplitude, that is maximum displacement from और ये मैटर वेव का थर्ड पॉइंट है ना. The intensity of electron matter wave energy when intensity of electron matter wave मतलब क्या होता है, that is energy transported per unit time per unit area. इंटेंसिटी का लिटरल मीनिंग जो होता है वो यही होता है, इंटेंसिटी ऑफ एनीथिंग एनी वेव इज, और या फिर इंटेंसिटी एज जनरल इज एनर्जी ट्रांसपोर्टेड और ट्रांसमिटेड पर यूनिट टाइम पर यूनिट एरिया. ठीक है, तो यहाँ पर जो इंटेंसिटी होएगी हमारी वो किस चीज के प्रोपोर्शनल हम देख सकते हैं, कैन वी से दैट, मतलब जो हमारा मैटर वेव किसी भी जगह पे था, जैसे इस जगह की बात करते हैं,
मैटर वेव जो था मेरा वो कुछ इसी तरह से दिख रहा था, एट अ गिवन टाइम पोजीशन पे तो वो फिक्स ही रहेगा, यही रहेगा, टाइम मूव नहीं करेगा आगे की तरह स्टैंडिंग वेव होने की वजह से। तो यहाँ पर नोड है तो नोड ही हमेशा रहेगा, यहाँ पर मैक्सिमम हाइट इतना ही जाएगा ऑल द टाइम, इससे ज्यादा नहीं जा सकता है, यहाँ पर मैक्सिमम हाइट इतना रहेगा, अलग अलग टाइम पर भी देख सॉरी अलग टाइम पर देखेंगे तो ये दूसरे टाइम पर इतना रहेगा, तीसरे टाइम पर इतना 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 नीचे की तरफ आएगा, लेकिन फिर वापस से इतना ही आएगा, यानी मैक्सिमम जो वो अचीव कर सकता है अगर ये टोटल 2A है तो ये हर बार 2A तक अचीव कर सकता है, बट क्या ये पॉइंट 2A कभी भी अचीव करेगा अगर स्टैंडिंग वेव है तो? नहीं अचीव करेगा, ठीक है। सिमिलरली क्या ये पॉइंट 2A अचीव करेगा कभी भी? नहीं करेगा, राइट। 2A कौन पॉइंट अचीव करेगा? सिर्फ यही वाला पॉइंट अचीव करेगा, यहाँ वाला पॉइंट क्या, यहाँ वाला पॉइंट अचीव नहीं करेगा, और ये तो कभी कर ही नहीं सकता, ये तो जीरो से कहीं और नहीं जाएगा, राइट। अभी पॉइंट क्या है जो एनर्जी यहाँ से ट्रांसपोर्ट हो रहा है, यहाँ से जो एनर्जी आगे बढ़ रहा है, कैन आई से दैट द एनर्जी विच इज बीइंग ट्रांसपोर्टेड विल बी प्रोपोर्शनल टू द मैटर विच इज क्रॉसिंग दिस वॉल्यूम एट एनी गिवन पॉइंट इन टाइम। हाउ एनर्जी का कैरियर कौन है? मैटर ही है ना, उसी के मोशन से तो एनर्जी ट्रांसफर हो रहा है। इज इट ओके सर? उसके कौन से प्रॉपर्टीज है, लाइक मास? सॉरी, लाइक जो इंटेंसिटी है वो किससे प्रोपोर्शनल है? मास नहीं, मैं सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि एनर्जी जो यहाँ से इस वॉल्यूम से या इस जगह से पास कर रहा है, विल दैट बी प्रोपोर्शनल टू द मास क्रॉसिंग दिस वॉल्यूम और नॉट? ठीक है, मैं बोल रहा हूँ प्रोपोर्शनल है। क्यों प्रोपोर्शनल है? क्योंकि एनर्जी का ट्रांसमिशन जो हो रहा है उतना ही एनर्जी ट्रांसफर हो सकता है जितना मास वहां पर कैरी कर रहा है, राइट। उस जोन में जो मास है मेरा, जितने भी सेकेंड्स के लिए हो या फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स के लिए हो, उतने देर में वो जितना एनर्जी अपने साथ रख रहा है उतना ही एनर्जी तो आगे की तरफ ट्रांसमिट होगा ना, उससे ज्यादा या उससे कम तो होगा नहीं। Am I making sense? क्योंकि वेव्स आर व्हाट आर वेव्स? वेव्स आर डिस्टरबेंसेस व्हिच लीड्स टू रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी इन स्पेस। Waves are just the disturbance which leads to redistribution of energy. Redistribution of energy मतलब obviously energy का transmission भी होता है वहाँ पे waves में, waves है मतलब energy का transmission हो रहा है। Is that okay? Are we able to assimilate this point or not? सर एक बार और, एक बार रिपीट। हाँ, बहुत सिंपल सी बात बोल रहा हूँ मैं। एनर्जी विच इज बीइंग ट्रांसमिटेड बाय दिस और इन दिस वॉल्यूम, इस वॉल्यूम के थ्रू जो एनर्जी ट्रांसमिट हो रहा है, दैट एनर्जी इज इंटेंसिटी एंड दैट इंटेंसिटी इज सिंपली द मास विच इज moving through this region, this region inside मतलब in the space, इस region से जो mass move कर रहा है ऊपर नीचे, या अगर दाएं बाएं कर रहा होगा तो खैर standing wave है तो सिर्फ ऊपर नीचे ही कर रहा है, तो इस region में जो mass हमारा move कर रहा है, जितना mass move कर रहा है उतना उस mass के proportional ही मेरी energy यहाँ से transport हुई, ठीक है। क्यों? क्योंकि मास ही एनर्जी का कैरियर है इस केस में। इज इट ओके? ओके, सो
energy transported per unit time per unit area is directly proportional to mass per unit volume in that region. ठीक है, as mass is one of the is the carrier of energy, is the carrier of energy in matter wave. ठीक है, अब मास क्या है खुद, जैसे ओके हम लोग स्कूल आ जा रहे थे, ठीक है, या पूरे दिन चल रहे थे, तो वी वेयर मास्क, मैं भी मास्क हूं, आप भी मास्क हो, ठीक है. नाउ पूरे टाइम फ्रेम पर अगर आपकी फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी को मैं देखने की कोशिश करूंगा, फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी को देखने की कोशिश करूंगा, तो आई कैन वॉच इट आइदर ऑन द स्केल ऑफ टाइम, कहां पर कितने देर प्रेजेंट हुआ, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूं कि कितना मास, अगर टोटल टाइम फ्रेम इनटू मास को मैं एक फ्रेमवर्क डिफाइन करूं, तो मास जितने देर के लिए जिस जगह पर जिस जितने टाइम के लिए है, दैट मल्टीप्लाइड बाय द मास विल गिव मी अ एंटिटी. और आपकी फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी मैं मास के टर्म्स में भी एक्सप्लेन कर सकता हूं, टाइम के टर्म्स में करूं या मास के टर्म, मास इनटू टाइम के टर्म में करूं, इट्स द सेम थिंग. अगर मास आपका कांस्टेंट है तो, और मास हर चीज का लगभग, जैसे यहां पर इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन का भी मास कांस्टेंट रहेगा, तो मास क्रॉसिंग पर यूनिट वॉल्यूम पर यूनिट रीजन या थ्रू एनी रीजन, इट सिंपली द प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रेजेंस ऑफ दैट पर्टिकुलर मास इन दैट रीजन. Mass which is present in that unit volume or crossing that unit volume, ठीक है ना, mass that is crossing that volume, that particular volume, is also the indicator of probability of finding the mass at that place, or rather, yeah, probability of finding the mass at that place. Is it okay? इसको मास क्रॉसिंग लिख देते हैं, मास क्रॉसिंग पर यूनिट वॉल्यूम, मास पर यूनिट वॉल्यूम दैट क्रॉसेस इसके बाद मेरा दूसरा आर्गुमेंट इसी में क्या है, द मास पर यूनिट वॉल्यूम इज ऑल्सो इंडिकेटेड बाय probability of presence of that mass in this unit volume. ठीक है, आर वी गेटिंग दिस पॉइंट,
इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या? मास जितना पर यूनिट वॉल्यूम, यहाँ से मास जितना क्रॉस किया पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है ना, वो इंटेंसिटी या एनर्जी के प्रोपोर्शनल था, और मास जो यहाँ से क्रॉस कर रहा है, जो जितना भी मास क्रॉस कर रहा है, वो एक्चुअली दैट आल्सो डिफाइन द प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रेजेंस. यहाँ पर क्या प्रोबेबिलिटी है उस मास के फाइंडिंग की, उससे भी उस चीज को इंडिकेट किया जा सकता है कि कितना मास यहाँ से क्रॉस कर रहा है. Are we getting this point or not? नहीं, mass per unit volume is also indicated by probability of presence of that mass in this unit volume. हाँ बोलो ना, कुछ पूछ रहे थे. हाँ सर बोलो ना. सर जो मतलब ये जो पूरी बात हो रही है ये वॉल्यूम मास, हाँ सर, मतलब कि जो मतलब ऐसा नहीं है ना कि जो इलेक्ट्रॉन है या फिर जो भी मास है वो उसी एरिया में प्रोबेबली मिल सकते या फिर हाँ एग्जैक्टली यही तो बोला जा रहा है, यही चीज तो आपको रियलाइज कराने की कोशिश करी जा रही है या मैं कर रहा हूँ, ठीक है. मुझे दो चीजें करनी है एक्चुअली, इधर इससे एक्सट्रापोलेट करके बेसिकली आपको ये समझाना था कि मास जितना ट्रेवल कर रहा है ना पर यूनिट वॉल्यूम, वो क्योंकि एनर्जी कैरियर है तो हम सीधे बोल सकते हैं कि एनर्जी यहाँ से जो ट्रांसपोर्ट हो रही है वो जितना मास यहाँ से क्रॉस हो रहा है उसी के प्रोपोर्शनल है, और एनर्जी जो ट्रांसफर हो रही है दैट इज इंटेंसिटी, ठीक है. एनर्जी ट्रांसपोर्टेड पर यूनिट वॉल्यूम पर यूनिट टाइम या पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम इज इंटेंसिटी, ठीक है, नंबर वन. और नंबर टू, हमको यहाँ पर बेसिकली इससे दूसरी तरफ जब हम आ रहे हैं तो हमको क्या मिल रहा है, यहाँ से जो मास पर यूनिट वॉल्यूम जा रही है या क्रॉस कर रहा है दैट इज नथिंग बट That is an indicator of probability of finding mass in this particular zone. ठीक है, this stated zone में mass की या finding या matter की find होने की probability जो है, उसको indicate कर रहा है कि यहाँ पर कितना mass per unit volume cross करेगा या कितना mass per unit volume cross करेगा यहाँ से. That is simply or that is very much correlated with the probability of presence of mass in this region. What is awkward in this? Mass is particular volume से कितना mass cross कर रहा है, वही तो मुझे बताएगा ना कि यहाँ यहाँ पर mass के finding की probability क्या है. Simply अगर इस जोन से मास क्रॉस करने में टी टाइम लेता है, 5 सेकेंड लेता है, ठीक है, और फिर 20 सेकेंड के बाद वापस इस जोन में आता है, फिर से उसको क्रॉस करने में 5 सेकेंड लेता है, तो यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग कितना रहेगा. टोटल स्पैन 25 सेकेंड का है जिसमें से 5 सेकेंड इस जोन में इन्वेस्ट कर रहा है वो मास, राइट. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इट्स फाइंडिंग इज हाउ मच, 1/5, राइट. और एनर्जी कैरी कितना हो रहा है वो भी 1/5 ही होगा यहाँ पर. अगर पूरे 25 सेकेंड्स में ही अमाउंट ऑफ एनर्जी कैरी हो रहा है तो इस जोन से कितना एनर्जी कैरी होगा, कितना मास क्रॉस किया, तो इसमें प्रॉब्लम कहाँ हो रही है समझने में, ठीक है. तो ये मुझे इस पार्ट से लेना था. और दूसरी चीज जो लेनी है मुझे ना वो ये लेनी है कि वेव की जो प्रॉपर्टी होती है ना उसमें इंटेंसिटी जो होता है दैट इज आल्सो प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड, ठीक है, या डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन. इंटेंसिटी जो होता है मैटर वेव का या वेव का फॉर दैट इंस्टेंस. अब ये वाली चीज यहाँ पर थोड़ा मुश्किल है, आप लोग मैकेनिकल वेव्स में जब साउंड वेव पढ़ोगे ना तो ये वाली चीज वहां पर मिलेगी आपको, ठीक है.
तो ये पार्ट को सिर्फ मैं स्किप कर रहा हूँ, मैं नहीं समझा रहा हूँ, इसको डायरेक्टली अज्यूम कर रहा हूँ। इंटेंसिटी जो होगी वो क्या होगी, जो मेरा यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इज इट ओके? तो इन शॉर्ट क्या हो गया कि इंटेंसिटी विच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ दिस, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ द मैटर वेव इज ऑल्सो प्रोपोर्शनल टू द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग ऑफ द मैटर इन दिस जोन। इज इट ओके? इंटेंसिटी जो है वो क्या है, डिस्प्लेसमेंट, अगर इसको मैं वाई से एक्सप्लेन करूं तो वाई के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, इंटेंसिटी इज प्रोपोर्शनल टू वाई, द डिस्प्लेसमेंट ऑफ वेव एट अ पर्टिकुलर पोजीशन, और वो इंटेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मास दैट इज क्रॉसिंग दैट वॉल्यूम प्लस इन टर्न दैट मास विच इज moving is also indicated indicative of probability of presence of mass in that zone, ठीक है, probability of presence of mass in that unit volume, why denote the displacement from mean position of the wave, ये, this is why amplitude भी इसको बोल सकते हैं for this position, ठीक है, this A is going to be a function of x, the maximum displacement will be function of x, यहाँ पर maximum displacement इतना रहेगा, इसके बाजू वाले जगह पर maximum displacement इतना रहेगा, यहाँ पर maximum displacement इतना है, is it okay? Hello. हेलो, पूरे दिन चलाओगी तो क्या होगा, तुम भी एक दिन ऑफ हो जाओगे, ऐसे ही फोन से जैसे कोशिश की हो ना, दिमाग और आप दोनों ऐसे ही ऑफ हो जाएगा और उसके बाद कभी ऑन नहीं होगा। हेलो, हेलो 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 हेलो, सॉरी सॉरी आई एम सॉरी, तो पता नहीं कैसे हो गया था, मैं भी बोल रहा हूँ, मेरा भी ध्यान गया कि वो माइक ऑफ। हाँ तो ओके, ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या मैंने बताया, इंटेंसिटी किस चीज के प्रोपोर्शनल है, डिस्प्लेसमेंट के स्क्वायर के, डिस्प्लेसमेंट के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इंटेंसिटी है, और इंटेंसिटी क्या है, मास पर यूनिट वॉल्यूम, दैट इज डेंसिटी के प्रोपोर्शनल है, राइट, विच इज क्रॉसिंग अ पर्टिकुलर जोन, या पर यूनिट वॉल्यूम को जितना मास क्रॉस कर रहा है, मास क्रॉसिंग पर यूनिट वॉल्यूम, दिस इज ऑल्सो इक्वल टू, एंड ऑल्सो पर यूनिट वॉल्यूम ही सिर्फ नहीं, पर यूनिट वॉल्यूम पर यूनिट टाइम, पर यूनिट टाइम एज वेल,
ठीक है, दिस इज ऑल्सो आई मीन दिस दिस थिंग इज जस्ट द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द मैटर इन दैट यूनिट वॉल्यूम, इन दैट यूनिट वॉल्यूम. सो ये पूरा रिलेशनशिप आप लोग के दिमाग में सेट हो रहा है नहीं हो रहा है ये मुझे बताओ. सर ये प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग मैटर इन दैट वॉल्यूम का सर ये तीनों से है ना? नहीं देखो, तीनों से आप डायरेक्टली देखने लगोगे ना तो फिर प्रॉब्लम होएगी. ठीक है, इसीलिए तो मैं ब्रेक कर करके बता रहा हूँ. ये वाला इससे समझना बहुत आसान होता है और इसीलिए मैंने एग्जाम्पल भी दिया तुम्हारे मूवमेंट को लेकर के ड्यूरिंग आई मीन फ्रॉम योर होम टू हाउस और होम टू प्लेग्राउंड टू स्कूल इन द एंटायर ट्रिप ऑफ द डे एंड उसके थ्रू आपकी प्रोबेबिलिटी बताई एंड दैट हेल्प यू इन अंडरस्टैंडिंग द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग यू एट अ गिवन प्लेस राइट. अब बस ये ऐसे समझ लो कि जो एनर्जी आप अपने साथ कैरी कर रहे हो, ठीक है, आप चल रहे हो तो आपके साथ एनर्जी भी कैरी हो रही है राइट, होएगी ना काइनेटिक एनर्जी कैरी. तो काइनेटिक एनर्जी जो आप कैरी कर रहे हो पर यूनिट वॉल्यूम पर यूनिट टाइम दैट इज दिस एंटिटी एंड दैट इज सिंपली द इंटेंसिटी. क्या है इंटेंसिटी? इज द एनर्जी क्रॉसिंग पर यूनिट वॉल्यूम पर यूनिट टाइम या पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम. ठीक है, सो ये वाला चीज अगर हो रहा है तो ये वाला भी ऑटोमेटिकली हो गया. अब जो अनएक्सप्लेन्ड पार्ट है वो सिर्फ ये है कि ये डिस्प्लेसमेंट के स्क्वायर कैसे होता है. तो ये पार्ट आप लोग फिजिक्स में पढ़ोगे, ये अभी मैं नहीं बता रहा हूँ. बस ये इसको यूटिलाइज मैं लेकिन करूंगा. ठीक है, क्यों करूंगा कैसे करूंगा? श्रोडिंगर्स इक्वेशन से ये वैल्यू आएगी. ठीक है, बाकी चीजें मैंने एक्सप्लेन कर दी. हाउ इंटेंसिटी इज मास और प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग मैटर इन द यूनिट वॉल्यूम ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन कर दी एंड दिस इज ऑल्सो नोन एज प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग मैटर इन अ यूनिट वॉल्यूम और इन दैट यूनिट वॉल्यूम दिस इज ऑल्सो नोन एज प्रोबेबिलिटी डेंसिटी. क्या बोलते हैं इसको? प्रोबेबिलिटी डेंसिटी. जैसे मास डेंसिटी होता है वैसे प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हो गया. नंबर डेंसिटी भी होता है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स प्रेजेंट पर यूनिट वॉल्यूम दैट इज कॉल्ड नंबर डेंसिटी और कंसेंट्रेशन राइट. सो वी हैव मल्टीपल टाइप्स ऑफ डेंसिटीज. जिस एंटिटी को देख रहे हैं उसके हिसाब से डेंसिटी को डिफाइन कर लेते हैं, नंबर डेंसिटी या प्रोबेबिलिटी डेंसिटी या मास डेंसिटी. ठीक है, मास डेंसिटी को ओनली डेंसिटी बोलते हैं, नंबर डेंसिटी को कंसेंट्रेशन बोलते हैं एंड ये प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग पर यूनिट वॉल्यूम को प्रोबेबिलिटी डेंसिटी बोल रहा है. इज दिस ओके? यस सर. मेकिंग सेंस सर? कैन यू गो लिटिल अप? यस श्योर. सर यहाँ पे वो as mass is the carrier of energy in matter waves ही किसका continuation? इसका explanation है, इसका extension है. ठीक है, अब मैं इसके बाद नेक्स्ट श्रोडिंगर्स के ऊपर आ रहा हूँ. श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन इज नथिंग बट इट्स अ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. ठीक है, इट सिंपली सेज दैट इनसाइड एन एटम द सम ऑफ काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी शुड बी जीरो. ठीक है, क्योंकि बाहर जब इलेक्ट्रॉन आता है एटम से बाहर आ गया तो उसकी काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाती है? जीरो ही हो गई है. किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं है, कोई मोशन नहीं है तो इसलिए जीरो है. बाहर आ गया एटम से तो अंदर भी उसका एनर्जी क्या रहेगा? जीरो रहेगा.
व्हाट इज हैपनिंग इज जस्ट द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. बाहर आकर के अगर टोटल सम जीरो है तो अंदर भी टोटल सम जीरो ही रहना चाहिए, अगर वो खुद से बाहर अंदर आ जा रहा है तो. राइट, दैट इज व्हाट लीड्स टू श्रोडिंगर इक्वेशन. बस ये है कि वो वेव के टर्म्स में डिफाइंड है, समझने में थोड़ी सी गलती है, गड़बड़ होती है. ठीक है, सो आई विल जस्ट वॉक यू गाइस थ्रू दैट. ये नोट हो गया सर, मैं वो ब्लू पार्ट नोट कर रहा हूँ. अच्छा ठीक है, वो अभी चेंज हो जाएगा स्लाइड. ठीक है, दिख रहा है फिर से ब्लू वाला पोर्शन? हाँ सर. ओके, सर कल शाम को आपका क्लास नहीं होगा ना? नहीं, कल दोपहर में ही लूंगा. अब बाकी जो नॉर्मल टाइम शेड्यूल है वही रहेगा, देयर इज नो अल्टरेशन. सर कल प्रॉब्लम सॉल्विंग है ना? हाँ कल प्रॉब्लम सॉल्विंग है, परसों भी प्रॉब्लम सॉल्विंग. सर क्योंकि मुझे वेक्टर्स में थोड़े डाउट्स थे, इसलिए मैंने ना सर वो फॉर्मूला शीट में भी वो वेक्टर का ना नहीं लिखा है. ओके, नहीं नहीं कोई नहीं, वो कल रहेगा और परसों भी रहेगा, वी विल हैव अ फुल डिस्कशन ओवर इट. सर कल एक बार से मैं वो क्रॉस एक क्रॉस बी वाला सर एक बार फिर से बता. बिल्कुल बिल्कुल, मतलब उसके और डॉट्स में मैंने समझ में कम. वी विल डू इट. ये नोट हो गया अथर्व देश पांडे? हां सर हो गया. ओके एक सेकंड.
कॉलेजर एंड टॉम है क्या वो? एंड टीम सर वो खाली 8 पाई का स्क्वायर है ना? हाँ तो वो पाई का ही स्क्वायर है ना? पाई नहीं है, ये डेल्टा है, रिवर्स डेल्टा। इसका मतलब है सब वो वाला है तो ये। हाँ यहाँ पर पाई स्क्वायर है, 8 पाई स्क्वायर। एच बाई 2 पाई जो है ना उसका होल स्क्वायर और इसका इनवर्स, तो इट इज मेकिंग 4 पाई और 2m कहीं और से आता है। एक्चुअली ये वाला पार्ट जो है ना ये है इधर का, हाफ एम बी स्क्वायर से ये आ रहा है। नेवरदेलेस इसको फर्क नहीं पड़ता है, फाइनल इक्वेशन ये है। और ये वाला पोर्शन जो होता है दिस इज एन इंडिकेटर ऑफ काइनेटिक एनर्जी। गिर जाओगे, चलो नीचे नीचे। दिस टर्म इंडिकेट्स काइनेटिक एनर्जी वेयर एज दिस टर्म इंडिकेट्स पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, ये क्या था? साई क्या है? साई इज एक्सप्रेशन फॉर फॉर इलेक्ट्रॉन मैटर वेव। ठीक है, साई का जनरल फॉर्म क्या रहेगा? साई हम लोग देखेंगे थोड़े टाइम में, इट्स गोइंग टू बी समथिंग लाइक दिस। ए साइन के एक्स प्लस ओमेगा। ठीक है, एंड इसमें साथ में एक डेल्टा होता है। ये एक साई होता है ट्रैवलिंग वेव का। इलेक्ट्रॉन मैटर वेव जो होता है वो बेसिकली दो ट्रैवलिंग वेव के सुपर इम्पोजिशन से बनता है और उसका जो होगा वो इस तरह का इक्वेशन होता है, ए इंटू साइन के एक्स कॉस ओमेगा। ठीक है, ये इस तरह का होगा इक्वेशन। अच्छा अभी हम लोग यहीं पर स्टॉप करेंगे, मीटिंग एंड होएगी, फिर से स्टार्ट नहीं करूंगा। सर जस्ट थोड़ा ज़ूम आउट करो ना। ए इज एम्पलीट्यूड, आप लोग ये ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। ए इज एम्पलीट्यूड, स्क्रीनशॉट ले लो सबसे पहले मीटिंग। क्या सर वो क्या लिखा है? साइन के एन कॉस डब्ल्यू टी। हाँ साइन के एक्स डब्ल्यू टी कॉस डब्ल्यू टी, ओमेगा टी है, ओमेगा डब्ल्यू नहीं है, दिस इज ओमेगा टी। हाँ सर ओमेगा। हाँ मैं सारी चीजें बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर के अंदर में।